आजकल शायद से काफी सारे लोगों के फोन में अचानक से एक इमरजेंसी अलर्ट आया होगा, बहुत जोर से साउंड्स बजने लगा था, कुछ लोग पैनिक करना स्टार्ट कर दिए थे। बट जो भी ये मैसेज को थोड़ा सा रीड कर ले होंगे उन्हें समझ आ गया होगा कि जब भी कुछ डिजास्टर वगैरह हो एंड आगे ये सिस्टम को यूज करना पड़े तो वी आर मेकिंग श्योर कि ये काम कर रहा है ठीक से। बट ऑब्वियसली सबके तरफ से इनिशियल रिस्पॉन्स तो वो पैनिक वाला ही आता है। तो सबसे पहले आशीष इस पर ट्वीट करते हुए लिखे, एनीवन एल्स गॉट अ टेरिफाइंग ब्रॉडकास्ट ड्रिल मैसेज फ्रॉम द गवर्नमेंट। ऐसा लगा ज़ॉम्बी अपोकलिप्स अनाउंस हुआ है। देन पूरव झा एंड साहिबा बाली भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए ये कहे, मेरी इसलिए फट रही है ना इस ब्रॉडकास्ट मैसेज से, क्योंकि जब मैं दुबई था तब वहाँ पे आ रहे थे नोटिफिकेशन और दुबई में गिर रहे थे बम उस टाइम। तो भाई मुझे बता दो, क्योंकि मुझे अभी जाना है गन्ने का जूस पीने, बहुत गर्मी हो रही है बाहर, अगर कुछ होने वाला तो बता दो भाई, फिर मैं बेसमेंट में जाऊँ अपना छुप जाऊँ, कुछ है तो बता दो वो। When that alert came, the broadcast by the government estimating, I'm at the airport. Everyone's phone से bam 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 आवाज निकली. It's so cute, not cute, but the human response, flight and flight response to see some people are ducking, everyone stopped, and then there was sheer panic about what to do, and then that lady's voice was gurgling throughout the airport. Everyone was like, "What's happening?" Kids were shook, and aunties, again very cute, were taking their husbands and kids like, what is happening? It was such a sight. I mean, it's a good thing, the testing or whatever, but just imagine like at the airport suddenly the sound and some lady shrieking and